हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? तो जैसा कि आप देख रहे हैं, बहुत सर्दी है। मैंने बिल्कुल वार्म पहना हुआ है और ऐसे सर्दी में खांसी ज़ुकाम बिल्कुल आम है। मेरे को भी हुआ था, विदु को भी हुआ है। तो मैं इसके लिए आपको एक होम रेमेडी बताने जा रही हूँ आज के लिए। बहुत ही सेफ़ है, ट्राई ज़रूर करके देखिएगा और घर में ही बड़ी ईज़िली बन जाएगी। आपको मेडिसिन लेने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। घर में आपके पास किचन में ही सारी चीज़ें हैं, बस आपको बनाना आना चाहिए। तो आज मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताती हूँ कि क्या यूज़ किया मैंने कि खांसी हमारी ठीक हो जाए। कफ़ के लिए बेस्ट रेमेडी है। तो चलिए चल के करते हैं किचन में वो रेमेडी स्टार्ट। तो चलिए कंटिन्यू रखना, मेरी वीडियो लास्ट तक देखिएगा। और अगर अच्छी लगे वीडियो तो प्लीज़ डू लाइक शेयर कमेंट एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल। और हाँ, अगर नए हो और आप मेरी वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दिएगा और लाइक का बटन पे भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए चल के तो सबसे पहले करते हैं अपना हैंड वॉश अच्छे से और चल के कंटिन्यू करते हैं अपनी रेमेडी। चलिए मेरे साथ। सो फ्रेंड्स, चलिए करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले मैंने लिया है ये पान का पत्ता और इसको हमने अच्छे से वॉश कर लिया है। और ये आपको कहीं भी ईज़िली अवेलेबल हो जाएगा पान की शॉप पे। तो कहीं भी नियर बाय शॉप है, वहाँ से आप ले सकते हो इसको। फिर मैंने ली है यहाँ जिंजर, अदरक, छोटा सा पीस चाहिए हमें अदरक का। और चाहिए हमें हनी, शहद, वो मैंने इस बाउल में डाल लिया। इसको ये है कि इसको मैंने अच्छे से वॉश किया है, तो प्लीज़ अच्छे से वॉश कर लीजिएगा। सो फ्रेंड्स, जो मैं ये रेमेडी बता रही हूँ ये बिल्कुल सेफ़ है। ये 1 साल का बच्चा भी ले सकता है और कितना भी बड़ा बुज़ुर्ग आदमी भी ले सकता है इसको। कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है। मैं वेदों को भी पर्सनली देती हूँ तो इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। ये डाल दिया है मैंने पान का पत्ता, छोटा सा पीस अदरक का, और इसको हम अच्छे से कूटेंगे जब तक इसका रस नहीं निकलेगा। तो इसको हमें प्रॉपर अच्छे से टाइम लगा के कूटना है। जैसे मैं कूट रही हूँ, देखिए ऐसे। जब तक इसका रस ना निकले हमें कूटना ही है, क्योंकि हमें मेन इसका रस ही निकालना है। सो फ्रेंड्स, देखिए अब ये अच्छे से कुट गया है। अब हम इसको निचोड़ के इसका रस निकालेंगे। इसलिए मैंने बोला था कि पहले करेंगे अपने हैंड वॉश, क्योंकि हमें हैंड से ही निकालना है। थोड़ा होता है तो हम किसी और चीज़ से इतना निकल नहीं पाएगा जितना हम अच्छे से अपने हैंड से प्रेस करके इसको निकाल लेंगे। तो प्लीज़ पहले अपने हैंड अच्छे से वॉश कर लीजिएगा। और देखिए ये निकल गया है इसका रस, यही हमें लेना है। अब हम लेंगे स्ट्रेनर, स्ट्रेनर से इसको छानेंगे। और जिसमें मैं हनी ऐड कर रखा था बॉल में, मैंने उसी में इसको अच्छे से छान लिया। और देखिए इसकी ये वाली कंसिस्टेंसी आ गई। इसको हम मिक्स करेंगे हनी के साथ। तो पान का पत्ता थोड़ा कड़वा होता है, तो हनी इसमें ऐड कर दिया तो थोड़ा मीठा इसमें बैलेंस हो गया। तो हम इसको आराम से ले भी सकते हैं।
अब मैं इसको दूसरे बॉल में निकाल रही हूँ क्योंकि हमें इसको करना है वार्म। तो मैंने थोड़ा स्टील का बॉल लिया है, उसके अंदर इसको हम गैस पे रखेंगे। यहाँ रख दिया गैस पे। थोड़ा सा वार्म होना, ज़्यादा गर्म नहीं करना, हल्का सा वार्म करना है हमें। तो ये वार्म कर लिया। अब वापस इसको उसमें ऐड करेंगे। सो ये हमारा हो गया है रेडी। ये 2 स्पून के अराउंड है, तो बड़ा इसको 2 स्पून ले सकता है, और अगर आप बच्चे को दे रहे हो तो बस इसकी हाफ स्पून ही काफ़ी है। वेदू को मैं हाफ स्पून देती हूँ। सो फ्रेंड्स, आपने देख ली मैंने जो भी आज बनाया रेमेडी अपनी कफ की। तो मेडिसिन से बेटर है कि आप ये ट्राई करें। मेरे को खांसी थी, मेरे को आराम हो गया, तो मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से आपको बता रही हूँ। और अगर जैसे बच्चा है छोटा तो उसको हाफ स्पून दीजिए, और अगर आप अपने लिए है तो 2 स्पून आप ले सकते हो। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और अच्छी लगी तो प्लीज़ डू लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल। तो चलिए बाय, टेक केयर, हैव फन, गुड नाइट।